दुनिया के 3 ऐसे जानवर जो आपके पास होंगे तो आप करोड़पति बन सकते हैं। नंबर 1 पर टोक्यो कोको लेजार। ये मामूली छिपकली बाजारों में करोड़ों की बिकती है क्योंकि इसका उपयोग महंगी दवाइयों में किया जाता है। नंबर 2 पर है सैंडो बोआ स्नेक है। इस सांप के 2 मुंह है। 2 मुंह होने के कारण यह बाजारों में 25 करोड़ तक का बिक जाता है। नंबर 3 पर है ब्लू फिश, जिसकी कीमत 10 करोड़ बताई जाती है। इस मछली की यह पहचान है कि इसमें बहुत ही महंगे मोती पाए जाते हैं जिनकी कीमत करोड़ों में होती है। यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक, चैनल सब्सक्राइब।